ہیت چھس بہ ساحل امین تہندس خدمتس من حاضر تو خبرن ہند تفصیل زاننے برو اخ نظر چن خاص خاص خبرن پہ ایس کے آئی سی سی سری نگرس من فلم کنکلیو سنز ایل جی منوج سنہن تلمت کنکلیوس دس مختلف فلم انڈسٹریزن ست وابستہ لوکو پروگرامس من شرکت ہمسائی ملک طرف جموں کشیر من امن امان خراب کرنچ کوشش جاری بھارتی فوج تو جموں کشیر ہندو لوکو طرف کوشش ناکام بناونے یوان رویندر رینا کلگمس من نیشنل کانفرنس پارٹی ہندو لیڈرو تو ورکرو طرف انتظامیہ خلاف احتجاج انتظامیہ خلاف نعرہ بازی لوکن بنیادی سہولت آیتن تھونچ مظاہرینوں مانگ تو وجے پور جمس من قائم ایمز ہسپتال طرف ازک پہ کام کار شروع گوڈنک دو مریضن ہند وچنا آمت راش مریضوں تو تیماردارو طرف انتظام حوالہ اطمینان اظہار لباسا ہاسپٹل موہالی ملک کا لیڈنگ سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل اب کشمیر میں منعقد کر رہے ہیں سپر اسپیشلٹی او پی ڈیز جن میں لباسا کے لیڈنگ ڈاکٹرز کی ٹیم کرے گی وزٹ کشمیر جن میں ڈاکٹر ونیت ساگر ڈائریکٹر اسپائن اینڈ نیورو سرجری ڈاکٹر بھانو سلوجا ڈائریکٹر اینڈ ہیڈ آرتھوپیڈکس اینڈ جوائنٹ ریپلیسمنٹ سرجری ڈاکٹر ایشانت سنگلا کنسلٹنٹ منیمل انویزیو اینڈ روبوٹک کارڈک سرجری جو چھوٹے سے چیرے سے نہایت ہی کم پین کے ساتھ کمفرٹیبلی ہارٹ کی کوئی بھی سرجری دیں گے انجام تشریف لائیے 3 اگست کو کرن نگر کے کشمیر کلینکس پہ اویلیبل رہیں گے ایڈریس کشمیر کلینکس سینٹرل کرن نگر اپوزٹ پیٹرول پمپ لباسا وی کیئر فار لائف تو ناظرین پیش خبرن ہن تفصیل گلاب گڑھ کالا کوٹ راجوری من یت فوج تو پولیس طرف اکس مصدق اطلاع ملنس پہ تلاشی کاروائی شروع کرنا آئی تچ تلاشی کاروائی دوران بار مقدار من ہتھیار برآمد کرنا آمت یل زن فوجی ذرائع پہ ون آو علاقہ مز اس ملٹنٹن ہز چھپن جائیں حوالہ اطلاع موصول سپزم یت دوران چھپن جائے تباہ کرنس علاوہ بار مقدار مز ہتھیار تو گولہ بارود تہ برآمد کر آمت پولیس فوجی ذرائع پہ ون آمت علاقہ مجھ ون بڑس پیمانس پہ تلاشی کاروائی جاری تہ پاؤ چیتس جم صوب کن مختلف ضلع مز یت پتم کئیو ریتو پہ ملٹنٹو طرف پن موجودگی ہند اظہار کرنے آمت تت فوج سی آر پی ایف تو ایس او جی اہلکارو طرف کئیہن ضلع من بڑس پیمانس پہ تلاشی کاروائی جاری یا دوران فوجس یھ کامیابی حاصل سپدن ایس کے آئی سی سی سری نگرس من آج فلم کنکلیو سانز کرنا آمت یت من ایل جی منوج سنہا چیف سیکرٹری تو انتظامیہ کیو دویمو ذمہ دارو علاوہ مختلف فلم انڈسٹریزن ست وابستہ ہدایت کارو اداکارو تو دویمو لوکو شرکت کر ات موقع پہ یت ایل جی منوج سنہن کنکلیو دس تل تت تمو ووت زی فلم پالسی ست یت فلم انڈسٹری باپت وت ہموار سپز تت جموں کشمیر انتظامیہ طرف بنیادی ڈانچہ مضبوط بناونس حوالہ تہ قدم تلنا آمت یت زن نوجوان ہند زون ات انڈسٹری کن پھرنس من آسانی سپد یل زن ات موقع پہ مقامی فنکارو تو طالب علمو طرف رنگا رنگ پروگرام تہ پیش کرنا آئے جموں کشمیر کے پریپریکش میں جب بھی سینما کی بات ہوتی ہے تب میرے من میں پہلا وچار آتا ہے جموں کشمیر اور سینما کو الگ الگ کر کے دیکھا نہیں جا سکتا ہے، دونوں ایک ہی ہیں۔ ہمارے دیش میں جب بھی سینما کی چرچا ہوتی ہے تو اس میں جموں کشمیر نشچت طور پر شامل رہتا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ ایک آرگینک ریلیشن شپ ہے جو سال در سال بڑھتی رہی ہے، گرو کرتی رہی ہے۔ یہ سچ ہے کہ انیہ ریلیشن شپ کی طرح سینما اور جموں کشمیر کے سمبندھ میں بھی تمام اتار چڑھاؤ دیکھے، انیک چنوتیاں بھی جھیلی ہیں اور دسکوں تک
अलगाव या मैं कहूं कि विरह का दंश भी झेला है। मित्रों, ये हकीकत है कि जम्मू कश्मीर की प्राकृतिक सुंदरता यूरोप के अनेक फिल्म शूटिंग डेस्टिनेशन से कई गुना बेहतर है और इसलिए प्रशासन प्रयत्न कर रहा है यूरोपियन देशों से बेहतर फैसिलिटीज भी फिल्म मेकर्स के लिए बनाई जा सके ताकि आने वाले भविष्य में जम्मू कश्मीर ग्लोबल फिल्म डेस्टिनेशन में अपनी उचित जगह बना सके। मैं मानता हूं कि रीजनल सिनेमा मनोरंजन के साथ साथ सामाजिक परिवर्तन का सबसे प्रभावशाली माध्यम है और इसलिए क्षेत्रीय भाषाओं में बनने वाली फिल्मों को सभी सुविधाएं तथा इंसेंटिव देने का विशेष प्रोविजन किया गया है। अगर डेमोग्राफी को आप देखेंगे तो मोटे तौर पर जम्मू कश्मीर की 65% आबादी, मोर देन 65% आबादी हमारी 35 साल से कम की है और इसलिए मैं कह सकता कि आज का जम्मू कश्मीर युवा है, सपनों तथा आकांक्षाओं से भरा हुआ है, जोश से भरा है और मैं भरोसा देना चाहता हूँ कि हर एक नौजवान के सपने पूरे हों इसके लिए जम्मू कश्मीर का प्रशासन पूरी तरह से प्रतिबद्ध है। फिल्म कॉन्क्लेव के साथ आज एक नई शुरुआत हुई है। मैं सभी स्टेक होल्डर्स को बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूँ और फिल्म इंडस्ट्री के मित्रों को विश्वास दिलाता हूँ कि प्रशासन की तरफ से आपको हर कदम पर हर प्रकार का पूरा सहयोग दिया जाएगा। आज मैं आपके बीच ये कहना चाहता हूँ। महबूब इकबाल सिंध सदारत मज आज बदरवा पे आमित एक वफदन नवाई सुबह श्रीनगर मज नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी हिंद सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला तो नायब सदर उमर अब्दुल्ला मुलाकात कोरमुत या दौरान तमो सदरस तो नायब सदरस इलाक मज पार्टी सरगर्मियन हवाले जान दिज ये जन डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला अत मौक पे वफदस मज शामिल पार्टी लीडरन तो वर्करन वो जम ग इलाक मज पार्टी मजीद मजबूत बनाने बापत कम करें युद्ध जन ज्यादा खुत ज्यादा लूक पार्टी सबस्त सपदन। भारतीय जनता पार्टी हिंद यूटी सदर रविंदर रैनान चु मिलिटेंसी हवाले कत कान वोनमुत जुदवे हमसाय मुल्क तरफ जम्मू मज अमन अमान खराब करनिच कोशिश करवान ताहम चु भारतीय फौज तो मुकामी लूको तरफ मिलिटेंसी हूं मुकाबले कर जम्मू मज अमन कायम करनस मज रलित मिलित कम करने यवान। ये जो हमारा हमसाया मुल्क है इसको बड़ी तकलीफ होती है जब जम्मू कश्मीर में अमन शांति और खुशहाली होती है और यहां कुछ ऐसे अनासर हैं जो अमन के दुश्मन हैं, जो जम्मू कश्मीर की आवाम के दुश्मन हैं, जो जम्मू कश्मीर की खुशहाली के जो दुश्मन हैं, वो लगातार ये कोशिश और साजिश कर रहे हैं कि जम्मू कश्मीर के हालात को खराब किया जाए और जम्मू कश्मीर में बेगुनाह लोगों को निशाना बनाने की बॉर्डर के उस पार से साजिश और कोशिश हो रही है। ये कोशिशें और ये साजिशें हम सब ने मिलकर एक होकर इन साजिशों का हमने पहले भी मुकाबला किया है, आगे भी इन साजिशों का हम मुकाबला करेंगे और जम्मू कश्मीर के अमन शांति खुशहाली और भाईचारे में खलल नहीं डालने देंगे। पिछले 35 सालों में जम्मू कश्मीर ने तबाही के बड़े मंजर देखे हैं, हजारों बेगुनाह लोगों का खून पिछले 35 सालों में जम्मू कश्मीर में बहा है। अब और खून नहीं बहना चाहिए। ये बंदूक, ये गोलियां, ये ग्रेनेड, ये बेगुनाहों का खून बहाना ये ठीक नहीं है, ये गुनाह है और ये कत्लेआम, ये साजिशें बंद होनी चाहिए। बंदूक किसी का भला नहीं कर सकती, गोलियां किसी का भला नहीं कर सकती, इसलिए इन साजिशों के खिलाफ हम सबको मिलकर एक होकर। कुलगामिस मज आज नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तरफ एहजाजी मुजाहरे कर आमुत यथ मज पार्टी सीनियर लीडर सकीना यतू तो दोमो लीडरों तो वर्करों शिरकत कर अत मौक पे इंतजामिया खिलाफ नारेबाजी कर आई
तच जिम्मेदारों तरफ वन आमुद यदवे वरी जुवुस मज मरकजी सरकार तरफ जम्मू कशीर हूं खसूसी दर्जा खत्म करने वज जम्मू कशीर हिंद लूकन सैया वाद कर आमित ताहम चुना आज ताम कह वाद पूर कर आमुत यम कि जम्मू कशीर हिंद लूक रंग रंग मुश्किल मज हन आमुत एजाज में शामिल पार्टी लीडरों तरफ मांग कर आमुत लूकन बुनियादी सहूलियत आयतन थानस हवाले गन संजीद कदम तुलन यिन युद्ध जन लूकन मजीद मुश्किल वेतरन पे 1400 तो इस सरकार से हमारी कम ही है, लेकिन जो हमारा रोल है एज एक बहुत बड़ी पॉलिटिकल पार्टी, हमने अपना रोल निभाया है। लोग परेशान हैं हर दिन, कभी 1100, 1400, 1500, 1800, कोई सिस्टम नहीं है, कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है, बिजली कटौती इतनी है, राशन की मुश्किलात है, केरोसिन ऑयल का नाम निशान नहीं है, इसी तरह पानी आप देख रहे हो कितनी मुश्किलात है इस वक्त लोगों के। एक दो ऑफिसर से मैंने कई बार रिक्वेस्ट की, मैंने क्रिएट लेटर ज़रूरत इरीगेशन फ्लड कंट्रोल वालों को, ये लगा लीजिए ताकि ये कैनाल जो है, चाहे अहरबल कैनाल हो, बानीमुला कैनाल हो, नूराबाद कैनाल हो, ये चल सके, पानी आ सके, ताकि लोगों को इससे आराम हो सके। लेकिन ऑफिसर्स तो बात सुनते नहीं, उन्होंने कान भी बंद किए हुए हैं, आँखें भी बंद की हुई है, तो आज हम मजबूर हो गए। चाहे वो गैस सिलेंडर की बात करें, महंगाई तो हर चीज़ में है, इतने इन्होंने लोगों को कमर तोड़ी हुई है। जो गरीब भाई हमारा है, बीपीएल कार्ड आनंद फानंद चले जाते हैं, आज इसका काटते हैं, कोई क्राइटेरिया नहीं है, कोई लिमिट नहीं है, कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है, डिक्टेटरशिप चलाते हैं। ऐसा जो ऑर्डर आमद, इस ऑर्डर को इशू किया गया है, और कोई मुलाजमत नहीं है, लोगों को बेरोजगार है, लोग परेशान हो गए, फ्रस्ट्रेट हो गए, ड्रग एडिक्ट हो गए, ड्रग का शिकार हो गए हमारे जवान, क्योंकि पढ़े लिखे घरों में बैठे हैं। तो आज हमने ये शुरुआत की है, हमने ऑफिसर से बात की है, और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि वो इसमें कुछ करेंगे, नजरसानी और लोगों के मुश्किल हल करेंगे। अगर नहीं, जम्मू कश्मीर मौसम ये तब्दीली इन दौरान अल पल तमाम इलाकन मज रूद पेन आम लूकन राहत वो तच आब त्रठ वसित इन सहन इलाकन मज सहलबी सूरत हाल तैद सपजम यम सलाकन मज नुकसान सपदन खबर मौसूल सपजम यन खरीव पापरस मे आज सुबह मौसमी खराबी दौरान आब त्रठ वसित इन सरफ वत नुकसान सपुद बल्कि कहान रिहायशी मकान मज आब दाखिल सपुदमुत यम आम लूक आवलिनस मज हन आए ताहम चु म्युनिसिपल कमेटी पापुर तरफ सूरत हाल मद्देनजर थवित अमल इलाक मज तैनात कर आमुत युद्ध जन लूकन कुन हदस तम राहत वात। आज लगभग 10:30 बजे क्लाउड बस्ट हुआ है ऊपर के इलाकों में, जैसे बठनूर जो की पहाड़ी है, जो उनका जो पूरा पानी है वो खरीव के हिस्से, मतलब खरीव जो है इधर नाला है वो यहाँ से ही आता है सब पानी। इसकी वजह से जो ड्रेने और नाला है वो ओवरफ्लो हो गई, ओवरफ्लो की वजह से दुकानों में पानी घुसा और सड़क पर भी, आप देखिए कितना पानी आया है, और हम पूरा मेहनत मशीनरी इसी वक्त से हम अपने काम पे लगे हुए और क्लियर कर रहे हैं। हमारा जेसीबी भी इधर है और हमारे जो वर्कर हैं सैनिटेशन वर्कर वो भी काम पे चल रहे हैं। पानी की जो ज़्यादा पानी आया है इसकी वजह से लोगों में पैनिक हुआ है, पैनिक इसलिए हुआ है कि जो पानी घरों में भी घुसा है और दुकानों में भी घुसा है पानी, और उसमें वो कीड़ा कूड़ा करकट और जो उसमें मिट्टी विट्टी आई है वो दुकान में, अलबत्ता हम उसके लिए तैयार हैं, हम सफाई कर रहे हैं अभी, इंशाल्लाह सब ठीक होगा। पोखरी पर जंतरा कच्छन जो होता है ना सर, वहाँ से ही क्लैश हुआ पानी का, वहाँ से फिर ड्रेनिंग सिस्टम जो है ये पूरा जाम का, कचड़ा वचड़ा पॉलिथेन बाकी चीज ये जाम हो गया, फिर दुकानों में घुस गया और घरों में घुस गया सर। उसके बाद टाउन वाला आया, इन्होंने सब सफाई वफाई किया, अब अभी काम चल रहा है, क्लियरेंस कर रहा है सर। कहान जान पर दरिया जालम पे तमीर कर आमतों कदलों पे आज तम कहव लूको दरियाव वोट लाइत खुदकशी कर आई तच जिल इंतजामिया श्रीनगर तरफ फैसल निन आमुत तमाम कदलन यी फेंसिंग कर युद्ध जन इन वाकन पे रोट लागनस मज आसानी सपदे ये जन जिल तरकियती कमिश्नर श्रीनगर अमे हवाले गुलिस्तान न्यूज सत कान वो लूकन हि मांग पूर कर बापत इंतजामी कफसर सलाह मशवर कर आमुत यम पत यह फैसल निन आव यपर मुकामी लूको तरफ इंतजामी के फैसल खैर मकदम करान वन आमुत जो सही कदम यम खुदकशी हिंद मामलन पे रोट लागनस मज आसानी सपद जो इंक्रीजिंग हमें केसेस मिल रहे हैं सुसाइड्स का, आई थिंक बोथ एडमिनिस्ट्रेशन एज वेल एज
कम्युनिटी को देखना पड़ेगा, एज अ सोसाइटी हम सब लोगों को देखना पड़ेगा रीजंस क्या है। और मुझे लगता है कि अपार्ट फ्रॉम व्हाट वी आर डूइंग फ्रॉम द इंफ्रास्ट्रक्चर पॉइंट ऑफ व्यू, जहां आप देख रहे हैं कि कुछ जो हमारे नौजवान बच्चे और बच्चियां जो हैं जंप कर रहे हैं फ्रॉम दिस ब्रिजेस, जैसे नवाकदल हो गया, सफाकदल हो गया या कम हबकदल है, कमवारी ब्रिज है, तो इसमें मुझे लगता है कि जो अपार्ट फ्रॉम द इंफ्रास्ट्रक्चर जो मैंने कल भी आप लोगों के माध्यम से मैंने बताया कि दैट हम 5 ब्रिजेस को जो है फेंसिंग कर रहे हैं, जिसके सारे DPRs रेडी है और बस सितंबर 2nd वीक तक हम लोग ये कंप्लीट करेंगे। बट अपार्ट फ्रॉम दैट मुझे लगता है हम लोगों को इससे कहीं ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी कि सुसाइड्स को रोका जाए और कीमती जाने जो बचाया जाए और इनको किस तरीके से ऐसे बच्चों को काउंसलिंग की जाए। और मुझे लगता है कि जैसे पहले कुछ साल पहले यहाँ पर एक हेल्पलाइन भी इसके लिए बनाई गई थी, सुकून हेल्पलाइन, जो कि ICCHMT में वहाँ पर इसका पूरा अमला रहता है, तो उसको भी मुझे लगता है हम लोग और अपग्रेड करेंगे ताकि आज उसमें ट्रैफिक कम आ रहा है उन हेल्पलाइंस पे। और हम लोग कोशिश करेंगे दैट वी काउंसल दीज किड्स एंड वी काउंसल दीज जो ऐसे लोग हैं जिनके जो मेंटल हेल्थ की जो सफ़र कर रहे हैं, ये एक सीरियस प्रॉब्लम है, ये हमें पता नहीं चलता है। तो मुझे लगता है एज ए कम्युनिटी सभी, एज एडमिनिस्ट्रेशन, और मैं पेरेंट से भी रिक्वेस्ट करूँगा कि दैट वो अपने बच्चों को करीबी तरीके तौर से इसको देखे और इसको काउंसलिंग कराए, और हमारी तरफ से भी जो हो सकता है हम करेंगे, बट एज ए कम्बाइनडली हम सब लोगों को एफर्ट करना पड़ेगा ताकि हम इन कीमती जानों को बचा सकते हैं। हाँ, फेंसिंग ज़रूरी है, इधर जान माल का खतरा हो सकता है। यहाँ बच्चे रोज़ शाम को गर्मी शदीद गर्मी की वजह से यहाँ बच्चे शाम को यहाँ हवाखोरी के लिए आ रहे हैं। मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर फौरी तौर गवर्नमेंट ने जो ये सेटअप लिया है, ये अच्छी बात है कि मगर फौरी तौर इसकी फेंसिंग की जाए ताकि यहाँ माल जान का तापस हो सके। इससे पहले गवर्नर साहब ने इसका इफ्तिताह किया, उनके साथ चीफ सेक्रेटरी साहब भी थे, मैंने उनसे फौरी तौर दरख्वास्त किया, बोला इसको फौरी तौर फेंसिंग की जाए ताकि यहाँ पर जान माल का तापस हो सके। अब से जनवरी 16 जनवरी से 6 महीने का टाइम हो गया, फिर 2-4 यहाँ वाक़े हुए, मगर वही अब गवर्नमेंट से मैं इस्तीफा करता हूँ, गवर्नर साहब से, LG साहब से, कि वो फौरी तौर ये कदम उठाए ताकि यहाँ पर बच्चे सही सलामत घूम सके। सो गो असल अगर ते करन क्या गैपी वैप ग बंद सारे खुद कर्मो गुत हेयर बनवक ये सोच जरूरी बनाविन कह गत करें ये फेंसिंग वनुक तान गई जान गई वनुक तान आज तहकीकता वनुक तान कह हिसाब कह तरीक क्या अगर गवर्नमेंट अत फेंसिंग कर सो गई सान खुद बेहतर باقی اس آرام اتنس ونو نا اس آرام ہو یہ باقی اس آرام بے شک آرام اتنس مگر فینسنگ ضروری گھن کی کرک لائٹ لاجک ہپ یپ لاجک ہو یہ نیم کن لائق نہ شام لائٹ آسان نہ کی آسان لاجک ہیر پاوین نہ اور نہ یور یت چیز ان واتن اس تر چیز وات نی مگر یہ جال اگر یہ لاگن یہ گئی سانہ خطر بہتر کن امرا کدل لگی تتھے کن گھس اتھ لاگ یہ گیپ گھن نا سارے بند آ یہ پجائے ان بروٹ تک گوت پجائے ان یہ کر جال لاگن ہو یہ تر لاجو ہت نس ہم کر لاگک ات بت ہم سٹینڈ گاڑین ہند خطر ہو یہ اگر یہ کروک ام کھت اس بہتر گنت یہ یپر بچ سکول بچ سہ کل کڑان یپر اگر نا انسان آن یہ تم رکاون تو ناظرین اتر خبرنامان دیو اجازت خدا سوال۔